दोस्तों आज हम एक वीडियो लेके आए हैं। जो देख रहे हैं ये दीवार के बाहर साइड पाइप लीकेज था, जो अंदर से हम दिखा देते हैं। यहाँ पे लीकेज है तो इसका पानी बाहर साइड जा रहा था और लीकेज देख लीजिए इस तरीक़ा से है कि ये पाइप क्रैक हो चुका है। ये 1 इंची का पाइप है जो मोटर से टंकी में जाता है पानी। तो सबसे पहले यहाँ लेयर कम था तो पानी नहीं पहुँच रहा था। उसके बाद जब लेयर बढ़ा तो यहाँ पे क्रैक दिखाई दिया और क्रैक होने के कारण ये पाइप बाहर साइड से बह रहा था। तो देख रहे हैं जैसे मोटर चालू है तो इतना प्रेशर यहाँ पे आ रहा है, तो टंकी पे पानी कैसे जाएगा। तो चलिए ये क्रैक, ये फॉल्ट भी खोजने में हमें बहुत परेशानी हुआ है। जैसे आपको दिखा दे रहे हैं यहाँ पे 2-3 जगह हमने खुदाई करके फिर ये फॉल्ट हमने खोजा और खोजने के बाद तब इसे हम रिपेयर करेंगे। तो यहाँ पे ये मोटर है हमारा, ये देख रहे हैं यहाँ पे भी। तो इसे सबसे पहले कटिंग करके हटा देते हैं और कटिंग करके कितना पाइप का साइज़ होता है और कैसे फिटिंग करेंगे उस तरीक़ा से चलिए हम आपको दिखा देते हैं कि इसी तरीक़ा से कई बार फॉल्ट हो जाता है। तो यहाँ पे ज़मीन है दोनों साइड से, मतलब कंडक्शन एरिया है, यहाँ पे दोनों साइड से जगह कम है और यहाँ पे काट करके और यहाँ पे 2 सॉकेट लगाना है और 2 सॉकेट लगाने के बाद यहाँ पे पाइप कैसे ज्वाइंट करना है। कई बार हम मिस्टेक कर देते हैं तो ज्वाइंट सही से नहीं हो पाता है। जैसे देख रहे हैं यहाँ पे एक ज्वाइंट हुआ है और जो कटिंग कर रहे हैं वहाँ पे पाइप क्रैक हुआ है, यानी ज्वाइंट हमारा सही है और पाइप क्रैक हुआ है। तो इसे हटा लेते हैं और हटाने के बाद इसे बढ़िया से साफ़ करना होता है। जैसे देख रहे हैं यहाँ पे ये देख लीजिए इस पाइप में इस तरीक़ा से क्रैक हुआ है पाइप, देखिए इस तरीक़ा से क्रैक हुआ है और इस क्रैक के कारण ही पानी सारा यहाँ पे निकल जा रहा था। तो यहाँ पे कटिंग कर दिया है, कटिंग करके दोनों को अच्छा से साफ़ करना है, यानी बुरादा इसमें नहीं रहना चाहिए। और दोनों साइड 1-1 इंची का 2 सॉकेट लगाएंगे। तो इसे प्रॉपर साफ़ करके और दोनों साइड 1 इंची का 2 सॉकेट लगाएंगे और सॉकेट में सॉल्यूशन जो यूपीवीसी सॉल्यूशन होता है वो बढ़िया से लगाना होता है, पाइप पे भी और सॉकेट पे भी। तो दोनों साइड लगा करके और इसे जैसे नीचे जगह कम रहता है तो हथौड़ी से ठोक देते हैं और बाहर हाथ से भी ठुक जाता है। तो आप देख लीजिए किस तरीक़ा से फिट करना है, लेकिन प्रॉपर सही ज्वाइंट होना चाहिए। तो यहाँ पे ये देख लीजिए किस तरीक़ा से हमने हथौड़ी से ठोक रहे हैं यहाँ इसे। तो दोस्तों एक सॉकेट हमने लगा दिया और दूसरा सॉकेट लगाने जा रहे हैं और ये दूसरा सॉकेट भी लगा देंगे। तो देख लीजिए दोस्तों ये जो सॉकेट लगाने के बाद जो हमारा पाइप साइज़ होगा वो फिटिंग करने में बहुत समस्या आता है। इतना समस्या आता है कि दोस्तों अगर प्रॉपर फिट ना हो पाए तो ये दोनों सॉकेट ख़राब हो सकता है। ये मिस्टेक आपको नहीं करना है। ये इस तरीक़ा से ठोके और ठोकने के बाद इंची टेप से और इसे माप लें, ठीक है। जो सॉल्यूशन हमारा ओवर निकल रहा है इसे कपड़ा से हमने साफ़ कर दिया और यहाँ पे देख लीजिए ये कितना इंची आ रहा है। यहाँ पे ये देख रहे हैं 7 इंची आ रहा है। तो 7 इंच का हम 1-1 इंची का यूपीवीसी पाइप काटेंगे। यहाँ पे देख रहे हैं यूपीवीसी पाइप यहाँ पे 7 इंची का हम काट ले रहे हैं और काटने के बाद इसे भी साफ़ करना है। और लगाना किस साइड से है, दोनों साइड से टेपर करेंगे पाइप को, टेपर करके और उसके बाद फिर ये इसे फिट कर देंगे। सॉल्यूशन दोनों साइड लगाना है। तो देख रहे हैं आप वीडियो में इसी तरीक़ा से आपको फिटिंग करना है। तो अच्छे तरीके से चारों साइड सॉल्यूशन लगना चाहिए। अगर थोड़ा भी सॉल्यूशन कम लगा होगा तो वहाँ पे जॉइंट नहीं पकड़ेगा, फिर लीकेज हो जाएगा, यानी फिर हमारा वही समस्या चालू हो जाएगा। और यहाँ पे 2 सॉकेट है तो कई बार दिमाग में आता है कि ये 2 सॉकेट लगा है तो दोनों में फिट कैसे करेंगे, एक में तो चला जाएगा और एक में जाएगा कैसे। तो दोस्तों सही है ये, इसी के लिए हम वीडियो बनाए हैं कि कई बार हमें भी इस प्रॉब्लम को झेलना पड़ता है। तो हम चाहते हैं कि सारे दोस्त में ये बात शेयर हो जाए कि इस तरीक़ा से फिटिंग करना है। देख लीजिए इस तरीक़ा से पाइप आपको उठाना है ताकत से और जो ज्वाइंट करना है। और देख लीजिए हम यहाँ पे पैर से दबा रहे हैं ताकि ये प्रॉपर पकड़ लें, क्योंकि ऊपर से और इस साइड दाहिने हाथ साइड डाउन है। ये देख लीजिए प्रॉपर दब गया और दबने के बाद थोड़ा देर रखना है। जैसे थोड़ा देर रखेंगे ऑटोमेटिक पकड़ लेगा। तो जैसे सूख गया है तो अब चलिए मोटर का स्विच हमने दे दिया और स्विच देने के बाद देखिए यहाँ पे मोटर कनेक्शन, यानी जो हैंड पंप है यहाँ पे मोटर कनेक्शन है और ये वाल है आउटसाइड का। ये आउटसाइड बंद कर दिए तो हमारा प्रॉपर टंकी में पानी जाएगा, यानी डबल मंजिल में पानी जाएगा। और यहाँ पे जो लीकेज था वो लीकेज बंद है। अब चलते हैं छत पे। अब ये छत पे देख लीजिए यहाँ पे पानी हमारा गिरना चालू हो चुका है, यानी पानी हमारा टंकी में आ गया। पहले आ नहीं रहा था क्योंकि लीकेज ज़्यादा था। तो हम ये सोच रहे थे कि ये जॉइंट हमारा छूट गया होगा, लेकिन यहाँ पे क्रैक था। अब देख लीजिए टंकी में भी पानी गिर रहा है, देख लीजिए टंकी में भी पानी गिर रहा है। तो दोस्तों इसी तरीक़ा से आप भी फिटिंग करें
कई बार समस्या आ जाता है जो सॉल्व नहीं होता है। अब चलिए बाथरूम में चलते हैं। बाथरूम में ही पानी आ रहा है। तो दोस्तों ये बाथरूम में ही पानी आ रहा है। दोस्तों वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करें।